जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को एक बार फिर से आपका अपना यूट्यूब चैनल उमा नर्सिंग होम में। तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं बायोकफ मिंट सिरप के बारे में। और जिसका इस्तेमाल अगर आपको लंबे समय से खांसी है और वो भी सूखी खांसी जिसके साथ बलगम यानी खखार बाहर नहीं आता है, केवल सूखी खांसी है और गले में खराश है और सर्दी है, तो इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस सिरप का जो कंपोजिशन है यानी साल्ट नेम है जो कि है सेट्रिजिन, डेक्सोमेथाफेन एंड फिनाराफिरिन।